एक गरीब बंदर गांव में रहता था। वह अपने छोटे से खेत में कटहल के फल लगाता और रोज मेहनत करता। समय आने पर उसके पेड़ पर बड़े बड़े कटहल लगे। वह उन्हें तोड़कर बाजार गया। उसके ताज़ा कटहल जल्दी ही बिक गए और उसे ढेर सारा पैसा मिला। खुश होकर उसने उस पैसे से अपने लिए कपड़े और घर के लिए ज़रूरी सामान खरीदा। उसकी मेहनत रंग लाई। सीख: मेहनत करने वाला कभी हारता नहीं। अच्छा लगे दोस्तों, लाइक और सब्सक्राइब करें।